हाँ जी, तो देखें जी, शाम का टाइम हो गया, मगरिब की अज़ानें हो रही हैं। तो मेरा ने शोर डाला हुआ है, उनको भूख लगी हुई है। वो देखें, वो कहते हैं हमको खाना दे दो। उनको अभी खाना देते हैं। मैं काम से आई हूँ तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, मैंने साफ़ किया फ्रिज। ये देखें जी, फ्रिज साफ़ किया। ऊपर इसका अंधेरा है ना, इस वजह से ऐसे नज़र आ रहा है आपको। ये देखें, नीचे भी सारी हमने ये सारी साफ़ कर दी है। इसको हमने करना है बंद कर दिया है, कल की बंद कर दिया है। अभी इसको खोल के रखा है। ये देखें कि सारे दरवाजे वगैरह खोल के रखे हैं, सारी साफ़ की है हमने। ये देखें जी, तो सारे इसके चीज़ें सारी धोकर ऊपर चारपाई पे रखी हैं। खुश्क हो जाएंगी तो फिर इसके अंदर लगाएंगे। अभी ये थोड़ा थोड़ा हल्का हल्का पानी निकाल रही है, तो इसको खुश्क कर रही हूँ। बार बार दरवाज़े खुले छोड़े हैं, पंखा ऑन किया है कि ये खुश्क हो जाए। मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये नहीं पूछेंगे कि बंद क्यों किया, इसलिए हमने बंद किया कि हमारा बिल इतना ज़्यादा आया। हम बार बार इतना ज़्यादा हर माह बिल कैसे देंगे। है तो एक फ्रिज, कूलर भी हमने देखे लिए छोटा लिया। ये देखे लिए बैटरी वाला कि ये कम इस्तेमाल बिजली करता है, इस वजह से हमने ये छोटा कूलर लिया। पंखे बंद रखते हैं, ये चलाते हैं। ये एक लाइट के जितनी बिजली लेता है। फ्रिज हमने बंद कर दिया। बर्फ़ बाज़ार से ले आएंगे या फिर अपनी बाजियों की तरफ से किसी टाइम ले आएंगे तो इस्तेमाल कर लेंगे, क्योंकि मुझे कोई शर्मिंदगी नहीं होती बाजियों की तरफ से उनका नाम लेना, उनका कहना, क्योंकि मैं हक हलाल की मेहनत करती हूँ और मैं खाती हूँ। अल्लाह पाक का शुक्र है, मैं अपने बच्चों को हक हलाल की मेहनत करके खिला रही हूँ, उनको पढ़ा रही हूँ। अल्लाह पाक उनको कामयाब करेगा, उनके लिए हर ज़रूरत की चीज़ भी लेना मुझे तौफीक अता करे अल्लाह मियाँ, और लेके भी देती हूँ जितने तक मतलब इंसान की होती है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, फ्रिज मैंने तंग आके बंद किया है कि इतने ज़्यादा बिल आते हैं। और एलसीडी हमारी वो देखिए ऊपर लगी हुई है, हमने कभी चलाई नहीं है। ये नहीं कहेंगे कि हम है हमने कभी चलाई नहीं है। कि वैसे ही बच्चे इतनी देखते भी नहीं हैं। वो मेरे देवर हैं नीचे, वो नीचे चले जाते हैं, अंदर आगे मेरा देवर है उधर चले जाते हैं, इतनी ज़्यादा इस्तेमाल नहीं करते। फिर भी हमारा इतना ज़्यादा बिल आया ना कि वो मतलब हमारी रेंज से ज़्यादा है, हम नहीं अदा कर सकते। तो 23,500 हमारा नीचे का बिल आया है और 16,000 ऊपर का बिल आया। मैंने अलग से मीटर लगवाया, फिर भी मेरा इतना बिल आ चुका है। तो मैं सारा दिन लोगों के काम करती हूँ और मैं इतना ज़्यादा बिल हर माह कहाँ से दूँ। अगर जो कमाती हूँ वो बिल दे दूँ तो फिर बच्चों की फ़ीसें कहाँ से दूँ, बच्चों के चीज़ें कहाँ से लूँ, खर्चा कहाँ से करूँ, खाएँ कहाँ से। ये भी सारे काम देखने पड़ते हैं। दुख सुख भी इंसान के साथ होता है, आना जाना भी होता है। तो मेरे प्यारे बहन भाइयों, ये ज़रूर कोई ना कोई एक्शन हमें उठाना चाहिए भी है, नहीं भी उठाना चाहिए। ज़रूरत की चीज़ है, इसको ख़त्म भी नहीं कर सकते कि हम लाइट को मतलब ख़त्म कर दें, नहीं कर सकते, क्योंकि ज़रूरत की चीज़ है, इंसान की एक मजबूरी है। कपड़े धोने, खुश्क करने, पंखा, लाइट, ये हमारी सब पानी ज़रूरत की चीज़ें हैं। ये लाइट के बगैर मुमकिन नहीं है। तो लाइट बहुत ज़्यादा बिल आते हैं और ये हमारी गुजारिश है, जो भी हमारे लिए हुक्मरान आते हैं वो हमारे लिए कुछ बेहतर फ़ैसला किया करें। गरीब आवाम कमाती है और अमीर बैठ के खाते हैं, और ज़ाहिर है सब मज़दूर होते हैं, सब कमा के खाते हैं। तो प्लीज़ ये मेरा मैसेज आगे से आगे फैलाएं कि प्लीज़ जो कमाने वाले हैं, फिर भी मैं चलो लोगों के घर हौसला हेल्पर हूँ, तो चलो मैं उनसे उधार भी पकड़ के दे लूँगी, पर मेरे से भी कोई ज़्यादा गरीब है, बहुत दुनिया गरीब है, वो बेचारे कहाँ से देंगे। मैंने अब फ्रिज बंद कर दिया, पंखा छोटा लेके आई हूँ। और ऊपर ये है कि ऊपर हम चल जाते हैं, ऊपर ठंड हो, मौसम ठंडा हो, हवा हो, तो ऊपर हम पंखा बंद कर देते हैं, ये भी बचत आ जाती है। और प्लीज़ मैं ये कहती हूँ कि सब बहन भाई मतलब कोशिश करें कि इन तक हमारे मैसेज जाएँ, इनसे बात करें। दुनिया बहुत मजबूर है, बंद मीटरों के इतने ज़्यादा बिल आए हैं और हम तो फिर चला रहे हैं थोड़ा बहुत, और दुनिया बहुत मजबूर है। जैसे कि मैंने अपने बच्चों के मुँह में से ठंडा पानी छीना है, कभी बर्फ़ लाएंगे, कभी नहीं लाएंगे, तो गर्म पिएंगे पानी, अपने बच्चों के मुंह में से ठंडा पानी छीना। तो ये बात है कि अल्लाह पाक सबको खैर वफ़ियत दे, सबको सेहत तंदरुस्ती दे, और वज़ीर आज़म हमारे जो भी हैं ये सही एक्शन लें, गरीब आवाम को बिजली के बगैर ना मारें। अगर देते ही हैं तो थोड़ा सा कम दें, मतलब बिल कम यूनिट कम करें। और ये हमारी यही है, सब दुनिया की यही नहीं, हम रो रहे हैं, हमसे जो अमीर हैं इतनी खलकत वो भी रो रही है कि बिलों की वजह से। बिल दें तो खाएं कहाँ से। तो आज की
की वीडियो मैं यहीं तक आपको दूँगी। तो इंशाल्लाह कल किसी और नई वीडियो से मिलेंगे, नई वीडियो में मिलेंगे। तो ओके जी, अल्लाह हाफ़िज़। और मेरी वीडियो पूरी वॉच करें और मेरी वीडियो सबके साथ शेयर करें। अल्लाह हाफ़िज़। जी